देखो, खदानों में काम करने वाली कुछ मशीनें ऐसी भी होती हैं जिनमें टायर नहीं लगे होते बल्कि टैंक की तरह ट्रैक बेल्ट पर चलते हैं। वहीं कई मशीन तो ऐसी भी होती हैं जिनमें इंसानों की तरह पैर लगे होते हैं। लोहे के टायर होने के कारण इन्हें सड़क पर भी रबर के टायर डालकर चलाना पड़ता है। तो आखिर इनमें रबर के टायर ही क्यों नहीं लगाए जाते, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जिन एस्केवेटर में लोहे के ट्रैक बेल्ट लगे होते हैं वो ट्रक पर भी आसानी से चढ़ जाते हैं। साथ ही इनको पहाड़ों पर भी अच्छी ग्रिप मिलती है। और कुछ एस्केवेटर आकार में इतने बड़े होते हैं कि वो खुद का वजन भी नहीं उठा पाते, जिसकी वजह से इनमें हाइड्रोलिक